और आप लोग देख रहे हैं टेक्निकल साथ ब्लॉग। आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप लोग वीडियो एडिट करते हैं, अगर आप लोग वीडियो को कैमरा से शूट करके वीडियो को एडिट करते हैं, लेकिन बहुत लोगों को ऐसे साउंड इफेक्ट्स पता नहीं है। बहुत लोग एडिट करते हैं लेकिन कहाँ पर साउंड इफेक्ट्स ऐड करना है उस लोगों को पता नहीं है। कौन सा साउंड इफेक्ट्स अभी ट्रेंडिंग में चल रही है पता नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों को मैं ऐसे साउंड इफेक्ट्स लेकर आपका वीडियो एडिट करने से बहुत नेक्स्ट लेवल पर एडिट हो जाएगा। अगर आप लोगों को वीडियो को ऐसे बैकग्राउंड म्यूजिक होती है एक, जो आप लोगों को इजीली मिल जाएगा। एक यूट्यूब चैनल है जो नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स आते हैं, ऐसे एक चैनल है जो आप लोग इजीली इस वीडियो को डाउनलोड करके आप लोग को वीडियो में ऐसे म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोग को इस ऐप का नाम है ऐसे सर्च कर सकते हैं, NCS सर्च कर सकते हैं। अगर आप लोग को ऐसे साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाएगा इजीली। आप लोग को जो मैं दिखाता हूँ, आप लोग इसको डाउनलोड करने से आप लोगों को वीडियो को नेक्स्ट लेवल पर ले सकते हैं। साउंड इफेक्ट से ही बड़े बड़े यूट्यूबर लोग वायरल हो रही है, लेकिन बहुत लोगों को पता नहीं है। वीडियो इतना अच्छा नहीं होती, बड़े बड़े क्रिएटर को इतना वीडियो एडिट अच्छा तरीके से नहीं होती है, लेकिन उसको साउंड इफेक्ट्स जो होते हैं उस ऑडियंस को जोड़ कर रखती है, रोक कर रखती है। आप लोग देख सकते हैं वीडियो में जो इफेक्ट्स मैंने ऐड किया है। आप लोग इजीली इससे इस इफेक्ट्स को आप लोग पिक्सल ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं।